अमेज़न जंगल दुनिया के सबसे रहस्यमय और डरावने जंगलों में से एक है। यहाँ विशालकाय जानवर, अनोखे पेड़ पौधे और डायनासोर की अनदेखी प्रजातियां मिलती हैं। इस जंगल की गहराई में प्रवेश करना जैसे किसी दूसरी दुनिया में जाने जैसा है। यहाँ के घने जंगलों में विशाल एनाकोंडा, आधे जानवर और आधे पेड़ जैसे जीव और इंसानी कंकाल मिल सकते हैं, जिनकी ऊंचाई 1000 मंजिला इमारत जितनी हो सकती है। जंगल में अजीब जीव जंतु, डरावनी आवाजें और असामान्य पेड़ पाए जाते हैं, जिनकी आंखें और मुंह भी हैं। यहाँ दिन में भी अंधेरा छाया रहता है। कई जानवर अपने आकार और रूप बदलने की क्षमता रखते हैं। विशालकाय छिपकलियां, चीनी ड्रैगन जैसे जीव और सुनहरे रंग के जानवर भी यहाँ देखने को मिलते हैं। इस जंगल में नदियों में खजाने, कंकाल और रहस्यमय अवशेष होने की संभावना है। अमेज़न एक अलग ही दुनिया है जो रहस्य और रोमांच से भरी है। यहाँ जाना न केवल खतरनाक है बल्कि बेहद साहसिक कार्य भी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अगली कहानी के लिए जुड़े रहें।